दोस्तों, लीच यानी जोंक पर नमक डालने से वह मर क्यों जाती है और खून क्यों निकलने लगता है? दोस्तों, अगर आप किसी हरे भरे इलाके में रहते हैं तो आप जोंक के बारे में जानते ही होंगे। ये भी जानते होंगे कि जोंक पर नमक डालने से वह आपकी त्वचा से अलग हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है, आइए जानते हैं। नमक की अपनी खुद की प्रॉपर्टीज होती है। वह अपने आसपास की नमी को ऑब्जर्व कर लेता है और चिपचिपा हो जाता है। और जोंक की त्वचा बहुत नाजुक होती है जिस पर नमी की लेयर चढ़ी होती है। नमक उसके शरीर से सारी नमी और पानी सोख लेता है और ऑस्मेटिक प्रेशर की वजह से उसकी कोशिकाएं काम करना बंद कर देती है और उसकी रक्त वाहिनी फट जाती है। इसी कारण उसके शरीर से खून निकलने लगता है और वह मर जाता है।